Dear students, now we will discuss exercise number 16 and the question is describe the following. Here four terms is given to us. Number one is acetylation, number two is anisolation, number three is cross under condensation and number four is decarboxylation reaction. So friends, we are going to discuss about first one, acetylation. Now acetylation, friends, I already mentioned the definition. The introduction of acetyl group, friends, ye bahut important hai. Acetyl group matlab CH3CO group, isko hum acetyl group bolenge. The introduction of acetyl functional group into an organic compound is known as a acetylation. It is usually carried out in the presence of base such as pyridine, dimethyl aniline, either catalyst like anhydrous AlCl3. So friends, here we have some illustrations. As for example, if we take CH3CH2OH, this one is our ethanol. Now this ethanol is react with CH3COCl. The name is acetyl chloride. Now, why it is known as acetyl chloride, friends? This one is acetyl group CH3CO and this one is Cl, matlab chloride. Now, it is carried out in the presence of pyridine catalysis, base catalyst. What happens? यहाँ से H जाएगा, यहाँ से Cl जाएगा, minus हो जाएगा क्या? HCl और पूरा part यहाँ joint हो जाएगा. We can get CH3COOH. CH2CH3 CH3COOH CH2Cl3. This one is our ethyl group and this one is ethanoate. The name is what? Ethyl ethanoate is the IUPAC name. Either ethyl acetate is the common name. Ethyl ethanoate IUPAC name hai aur ethyl acetate कॉमन नेम है. नाउ फ्रेंड्स, हियर सम इलस्ट्रेशंस लाइक फिनॉल. फिनॉल भी ये रिएक्शन कर सकता है कौन सा? CH3COCl के साथ इन द प्रेजेंस ऑफ एनहाइड्रस AlCl3. व्हाट हैपेंस? यहां से H और Cl जाएगा, माइनस क्या हो जाएगा? HCl और COCl3 ग्रुप इसमें इंट्रोड्यूस हो जाएगा. We can get benzene के ऊपर O and introduction of whom? COCH3. The name is phenyl acetate. Okay? And third illustration is which is known as Friedel-Crafts reaction when benzene react with acetyl chloride in the presence of anhydrous AlCl3. What happens, friends? H or Cl will be minus kya ho jayega? HCl, this reaction is carried out at 353 Kelvin temperature because it is the boiling point of benzene. And here we obtain this product, benzene ke upar COCl3, iska naam hoga acetophenol. Naam kya hoga, friends? Acetophenol. So these are the definition. Reaction किसकी प्रेजेंस में कैरी आउट होता है? पाइरिडीन, डाइमिथाइल एनिलीन, आइदर एनहाइड्रस AlCl कैटालिस्ट एंड दिस आर द इलस्ट्रेशन व्हिच यू इथेनॉल प्लस इथाइल एसिटेट वी कैन गेट इथाइल एथेनॉएट, फिनॉल प्लस एसिटाइल क्लोराइड वी कैन गेट फिनाइल एसिटेट एंड बेंजीन प्लस एसिटाइल क्लोराइड वी कैन गेट एसिटोफिनॉल. ओके फ्रेंड्स, तो ये आप अच्छी तरह से लिख लीजिए. नाउ वी आर गोइंग टू डिस्कस अबाउट द क्वेश्चन नंबर 2. Now, number 2 question, Cannizzaro reaction. The definition is the self-oxidation reduction disproportionation reaction of aldehydes. Yaad rakhega dosto, only aldehydes having no alpha hydrogen on treatment with concentrated alkylates is known as a Cannizzaro reaction. Here two molecules of aldehyde take place.
One is undergoing oxidation and other one is undergoing reduction reaction. So the reduced product is known as alcohol and oxidized product is known as a carboxylic acid. Okay friends, so here now we are taking the illustrations. Suppose we have this HC double bond OH. This one is what? Formaldehyde. Now two molecules of aldehyde. So we have to take one other molecule also, formaldehyde. The reaction takes place in the presence of concentrated alkalis, matlab concentrated NaOH. What happens, friends? So यहाँ से दो हाइड्रोजन यहाँ आएंगे, एक कार्बन के पास, दूसरा हाइड्रोजन के पास, we can get CH3OH. चेक करो दोस्तों, दो हाइड्रोजन, एक इधर, तो कार्बन के पास तीन हाइड्रोजन है, 1, 2, 3 CH3 और ये OH डबल बॉन्ड ब्रेक, तो ये हो गया आपका अल्कोहल, और एक ऑक्सीजन यहाँ ऐड हो जाएगा, we can get HC डबल बॉन्ड OH. This is your acid. अगर इसका नाम लिखे तो होगा क्या? मिथेनॉल. इसका नाम लिखे तो होगा फॉर्मिक एसिड. मिथेनॉल दूसरा कौन सा होगा दोस्तों? फॉर्मिक एसिड. तो ये जो रिएक्शन हुआ वो फॉर्मल्डिहाइड का हुआ. किसका हुआ फ्रेंड्स? आप चेक कर सकते हो फॉर्मल्डिहाइड में इसके नेबर में अल्फा कार्बन नहीं है, और अगर अल्फा कार्बन नहीं है तो अल्फा हाइड्रोजन का भी कोई पॉसिबिलिटी नहीं है. इन सच केस वी आइडेंटिफाइड व्हाट कैनिजारो रिएक्शन. इज इट क्लियर? ओके, दूसरा एग्जांपल अगर चेक करेंगे तो इफ वी हैव दोस्तों बेंजाल्डिहाइड, तो वी हैव टू टेक द टू मॉलिक्यूल्स ऑफ बेंजाल्डिहाइड. व्हाट हैपेंस फ्रेंड्स? द रिएक्शन टेक प्लेस इन द प्रेजेंस ऑफ व्हाट? कंसंट्रेटेड NaOH. क्या होगा फ्रेंड्स? एक मॉलिक्यूल का रिडक्शन, दूसरे का ऑक्सीडेशन, तो ये H2 यहाँ ऐड हो जाएगा, तो एक हाइड्रोजन इधर एक ऑक्सीजन के साथ जाएगा, तो वी कैन गेट बेंजीन के ऊपर CH2OH एंड दिस प्रोडक्ट इज नोन एज ए बेंजाइल अल्कोहल. प्रोडक्ट नेम इज व्हाट फ्रेंड्स? बेंजाइल अल्कोहल. और अगर ऑक्सीजन यहाँ जाएगा तो इंस्टेड ऑफ aldehyde वी कैन गेट कार्बोक्सिलिक एसिड. द नेम इज बेंजोइक एसिड. नेम इज व्हाट फ्रेंड्स? बेंजोइक एसिड. तो फिर से दोस्तों क्या लिखा गया? द सेल्फ ऑक्सीडेशन रिडक्शन डिसप्रोपोर्शनेशन रिएक्शन ऑफ aldehydes हैविंग ए नो अल्फा हाइड्रोजन्स ऑन ट्रीटमेंट विद कंसंट्रेटेड अल्कलीज इज नोन एज ए कैनिजारो रिएक्शन. दोनों मॉलिक्यूल्स करने पड़ेंगे aldehyde का, एक का रिडक्शन हो गया अल्कोहल मिलेगा, दूसरे का ऑक्सीडेशन होकर क्या मिलेगा? कार्बोक्सिलिक एसिड. तो अल्कोहल को बोलते हैं हम रिड्यूस प्रोडक्ट और कार्बोक्सिलिक एसिड को बोलते हैं हम ऑक्सीडाइज्ड प्रोडक्ट. ओके फ्रेंड्स, तो इसको आप लिख दो, बाकी आप क्वेश्चन की बात अभी हम करते हैं. नाउ स्टूडेंट्स we have to discuss the question number 3, cross aldol condensation. When aldol condensation is carried out between two aldehydes, two different ketones or an aldehyde or a ketone having a different number of alpha hydrogen. So here what is most important? Having a different number of alpha hydrogen in presence of dilute alkalis are known as a cross aldol condensation. So, दोस्तों एक example देखते हैं इसका. Suppose मेरे पास ये CH3C double bond OH, इसका नाम सबको पता है acetaldehyde. और दूसरा मैं लेता हूँ ये CH3CH2C double bond OH, इसका नाम होगा क्या दोस्तों? Propanol. Reaction taking place in the presence of dilute NaOH. दोस्तों अभी definition को वापस revise करते हैं. When aldol condensation is carried out between two different aldehydes or two different ketones or an aldehyde or a ketone
having a different number of alpha hydrogen. तो अब चेक करते हैं अल्फा हाइड्रोजन किसको बोलते हैं? कार्बन, ये इसको बोलेंगे हम कार्बोनिल कार्बन, अगर कार्बोनिल ग्रुप, ये भी कौन सा ग्रुप हो गया दोस्तों? कार्बोनिल ग्रुप, उसका जो नेबर कार्बन है उसको हम बोलेंगे अल्फा कार्बन, इसके नेबर कार्बन को भी मैं क्या बोलूंगा दोस्तों? अल्फा कार्बन। अब यहाँ देखो कितना हाइड्रोजन है, 3, यहाँ कितना हाइड्रोजन है, 2। ऐसी कंडीशन में ही क्रॉस अल्कोहल कंडेंसेशन होता है। अगर अल्फा हाइड्रोजन सेम होते तो वहां पे अल्कोहल कंडेंसेशन होता। ओके फ्रेंड्स, इसमें जो पहला मॉलिक्यूल होता है वो आपका होता है इलेक्ट्रोफाइल, और दूसरा होता है वो आपका न्यूक्लियोफाइल होता है। पहला कौन सा होता है? इलेक्ट्रोफाइल। दूसरा कौन सा? न्यूक्लियोफाइल। ऑलवेज न्यूक्लियोफाइल रिलीज अल्फा हाइड्रोजन, यहां से किसको रिलीज करेगा? एच को। हो जाएगा किधर? ओके सर, हो जाएगा क्या? तो CN3CH, O का कन्वर्जन किसमें हो गया? O यहां से H है, O का कन्वर्जन हो गया वो H में, डबल बॉन्ड ब्रेक। और जॉइंट क्या होगा? तो ये अल्फा कार्बन है, वो जॉइंट होगा यहां CH के साथ, और उसके आगे वाला पार्ट है वो हम ब्रांच में लिखेंगे। तो ब्रांच में जाएगा कौन दोस्तों? CN3, और आगे मिलेगा क्या अपने को? CHO। इज इट क्लियर? तो इसका नाम क्या होगा दोस्तों? 1, 2, 3, 4, इसका नाम होगा 3-hydroxy-2-methyl-butanol, 3-hydroxy-2-methyl-butanol। इज इट क्लियर? ओके दोस्तों, और अगर इसको और आगे H3O plus की प्रेजेंस में हिट किया जाएगा, मतलब डायरेक्ट H2SO4 की प्रेजेंस में जब इसको हिट करेंगे, तो यहां से OH जाएगा, यहां से H जाएगा, माइनस हो जाएगा क्या दोस्तों? H2O, और मिलेगा क्या? CH3CH, एक बॉन्ड यहां इंक्रीज होगा, CCH3 and CHO, जिसका नाम क्या होगा? 2-methyl-but, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, तो 2-methyl-but, 2 in 1 R, 2-methyl-but, 2 in 1 R। तो दोस्तों, this is the illustration of whom cross alkyl condensation। सोचो फ्रेंड्स, आप प्रोपेनॉल को पहले लिख के, एसिटिक एल्केन को बाद में लिख के भी ये कंडेंसेशन कर सकते हो। ओके, तो ये दिस इज द एग्जांपल ऑफ होम फ्रेंड्स, क्रॉस अल्कोहल कंडेंसेशन। इज दैट क्लियर? ओके फ्रेंड्स, इसको लिख दीजिए अच्छी तरह से। नाउ स्टूडेंट, द क्वेश्चन नंबर 4 इज डीकार्बोक्सिलेशन रिएक्शन। वर्ड ही आपका डेफिनेशन, डीकार्बोक्सिलेशन मतलब ऐसा रिएक्शन जिसमें CO2 गैस लिबरेट होता है, उसको हम बोलते हैं डीकार्बोक्सिलेशन रिएक्शन। बट द डेफिनेशन इज व्हेन कार्बोक्सिलिक एसिड इज ट्रीटेड विद सोडा लाइम। सोडा लाइम इज द मिक्सचर ऑफ NaOH प्लस CO, प्रोपोर्शन इज 3:1। दोस्तों, ये एमसीक्यू में बहुत बार पूछा गया कि व्हाट इज द मिक्सचर ऑफ सोडा लाइम, तो इट बिकम्स 3:1 प्रोपोर्शन ऑफ NaOH प्लस CO। NaOH को बोलते हैं हम कॉस्टिक सोडा, CO को बोलते हैं कैल्शियम ऑक्साइड, राइट? एज अ ट्रिक लाइन गिव्स हाइड्रोकार्बन हैविंग वन लेस कार्बन, इंपॉर्टेंट बात है, मतलब जितने कार्बन वाला एसिड लेंगे उससे कम कार्बन वाला क्या मिलेगा मुझको? हाइड्रोकार्बन। ड्यूरिंग द प्रोसेस कार्बन डाइऑक्साइड गैस इज लिबरेटेड, सच रिएक्शन इज नोन एज डीकार्बोक्सिलेशन रिएक्शन। तो फ्रेंड्स, सपोज एग्जांपल में मैं लेता हूं CH3 COOH, चलो नाम क्या है इसका दोस्तों? एसिडिक एसिड, पता है ना? ओके, रिएक्शन का कौन सा? NaOH प्लस CO। सबसे पहले क्या होगा? यहां से जाएगा कौन? H, और यहां से जाएगा OH, माइनस हो जाएगा H2, और ये Na यहां ऐड हो जाएगा, यू कैन गेट CH3COOH, जिसका नाम होगा सोडियम एसिटेट।
क्या नाम होगा, सोडियम एसिटेट, और उसका आगे रिएक्शन किया जाएगा अगेन NaOH plus CaO, this mixture is known as a soda ion. तो क्या होगा, ये Na, ये Na, ये CO2 पर यो माइनस क्या होगा Na2CO3, और ये हाइड्रोजन इधर जॉइंट होकर के लेकर क्या CH4, जिसका नाम क्या होगा दोस्तों मीथेन. क्या नाम होगा फ्रेंड्स, मीथेन. इज दैट क्लियर. तो आप देख सकते हो आपने कितने कार्बन वाले एसिड लिए, दो, आपको क्या मिला मीथेन. अगर मैं प्रोपेनॉइड का एसिड लेता तीन कार्बन वाला तो मिलता यहां सोडियम प्रोपेनॉइड और आंसर मिलता इथेन. अब चेक करते हैं दोस्तों बेंजोइक एसिड क्या रिएक्शन करो, सेम कौन सा NaOH plus CaO, क्या होगा, तो ये OH और ये H माइनस क्या मिलेगा, क्या बेंजीन के ऊपर C डबल Na, इसका नाम होगा सोडियम बेंजोएट. और वापिस रिएक्शन करोगे किसके साथ NaOH plus CaO, ये Na, ये Na, ये CO2 और ये O, माइनस क्या हो जाएगा Na2CO3, और ये H यहाँ जॉइंट हो जाएगा, जो निकला हुआ H वापिस आ जाएगा, मतलब वी कैन गेट बेंजीन. क्या मिलेगा, अब कुछ इलेक्ट्रिसिटी फ्रेंड्स खुद सोचो, चलो मेरे पास ऐसा होगा फिनाइल एसिटिक एसिड. अगर आपको कंपटीशन लेवल में ऐसा क्वेश्चन हो जाए फिनाइल एसिटिक एसिड का डीकार्बोक्सिलेशन क्या मिलेगा, तो सीधा यहां से CO2 निकालो, बस हाइड्रोजन जॉइन कर दो, क्या मिलेगा CH3, बेंजीन के ऊपर CH3, जिसको बोलते हैं क्या दोस्तों टोलुइन. सेम रिएक्शन आप कर सकते हो, सपोज मैं लैक्टिक एसिड दे दूं, कौन सा, इसको क्या बोलते हो फ्रेंड्स लैक्टिक एसिड, तो यहां से CO2 चला जाएगा, ये जॉइंट हो जाएगा, तो कैन गेट Cl CH2OH, इथेनॉल मिलेगा क्योंकि इसमें OH अवेलेबल है. ओके, तो इस तरह से दोस्तों एक क्वेश्चन आपको लिखने का है. थैंक यू वेरी मच.